कभी कभी अचानक ही आती है जोरदार छींक, लेकिन सवाल ये है, छींक आती क्यों है? जब हमारी नाक में धूल, परागकण, पॉलन या कोई और जलन पैदा करने वाली चीज घुस जाती है तो हमारी बॉडी कहती है, इस अनचाही चीज को बाहर निकालो। नाक एक सिग्नल भेजती है ब्रेनस्टेम को और ब्रेन कहता है, छींको। फिर शुरू होता है कमाल। हमारा मुंह, गला, आंखें और छाती सब मिलकर एक झटके में तेज हवा बाहर निकालते हैं। मतलब छींक। लेकिन सावधान, एक छींक में निकल सकते हैं 1 लाख से ज्यादा वायरस या बैक्टीरिया। इसलिए मुंह पर रुमाल या कोहनी जरूर रखो। तो अगली बार जब छींक आए तो जान लो, आपका शरीर खुद को साफ कर रहा है। ऐसी ही और मजेदार साइंस बातें जानने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।